नमस्कार दोस्तों, YouTube में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ CNC का कुछ प्रोग्राम वगैरह कैसे कैसे सेट होता है। ये ऑपरेटर है, ऑपरेटर में सेट कर रहा है, आप देख सकते हैं। ये अब अंदर ले चलते हैं आपको। अंदर में देखिए किस तरीके से सेट कर रहे हैं। कुछ इस तरीके से सेटिंग किया जाता है जो काफ़ी मददगार होता है। देख सकते हैं कैसे कैसे मिलाने पड़ते हैं। छोटी छोटी भी बारीक बारीक सी चीज़ें देखना पड़ता है, बहुत ध्यान से करना पड़ता है। ये लैंकी से टाइट कर रहे हैं। ये टाइट हो जाने के बाद इसमें पीस लगाया जाएगा, फिर उसके बाद मशीन अपनी काम करेगा। बहुत बारीकी से ध्यान रखने पड़ते हैं। ये देख सकते हैं पीस लगा रहे हैं, और ये पैड है। एक पैर से दबाते, दो पैड है मगर एक लेफ़्ट साइड का दबाते हैं, ये पीस यहाँ से खुल जाता है।